और अब सदन की कार्यवाही आरोप चल रहा है, सब कुछ सुनने तो के लिए तैयार मेरा है। सरकार आपको आग्रह जवाब था देगी। कि इस पर चर्चा करा लें और माननीय मुख्यमंत्री जी सरकार का पक्ष स्पष्ट करें। रोज हम लोगों का भी ये कहा जाता है समाजवादी पार्टी के लोग हैं। मेरी मांग है कि अगर समाजवादी पार्टी के लोग हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन साथ ही जो दूसरे लोग भी इसमें सम्मिलित हैं उनके घरों पर भी जवाब आएगा, सब की कार्रवाई की जानी चाहिए। बैठिए, चलिए बैठिए, धन्यवाद। अरे जैसा मैं चर्चा की मांग कर रहा हूँ, अभी तो चर्चा की मांग कर रहा हूँ, चर्चा की मांग कर रहा हूँ। ना तो अभी वो माननीय अध्यक्ष जी, एक भी जो कोडिन सिरप की बात ये कर रहे हैं, एक भी मौत नहीं हुई इससे। ये दोनों चीजों को क्लब कर रहे हैं। एक भी मौत उत्तर प्रदेश में एक भी मौत नहीं हुई। ये दोनों चीजों को क्लब कर रहे हैं। आपने नोटिस एक्सेप्ट किया है, या तो अगर अभी सुनना हो, ये तरीका नहीं हमारे पास। उसको सुनेंगे, उसको सुनने के लिए तैयार हैं। कोडिन पर जब आप मौका देंगे तो सरकार जवाब देगी। कोडिन पर सरकार पूरी तरीके से तैयार है। सरकार ने बड़े पैमाने पर बड़े बड़े लोगों के खिलाफ कार्रवाई की है। ये इनके पास नकारात्मक सोच के अलावा कोई एजेंडा नहीं है। केवल निगेटिविटी फैलाना, केवल समाज में गुमराह करना, इनका एजेंडा है गुमराह करना। एक भी मौत कोविड कफ सिरप से नहीं हुई, एक भी मौत नहीं। चलिए बैठिए, आपका नोटिस हमने लिया है। आपका नोटिस आपने देखिए, आपने नियम 56 में नोटिस दिया है। वो सब करेंगे। अभी जवाब आएगा तो आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी। नहीं, आपने दिया ना, आपकी सुनेंगे। आप चलो अपनी स्थान के ऊपर, प्रश्नकाल चलने दीजिए। प्रश्नकाल के बाद जिस समय उसका समय आएगा तो सुनेंगे, सरकार जवाब देगी। जो आप तथ्य लेकर आए हैं वो वास्तविकता सरकार आपके सामने रखेगी। आप लोग चलो प्लीज। अगर आपने चर्चा करानी है तो अब बैठो। अगर आपने सिर्फ एक तरफा बात करनी है तो वो बात उचित नहीं है। आप लोग चलो प्लीज, आप लोग अपने स्थान पर चलो। माननीय नेता प्रतिपक्ष, आप इनको बोलो चलो, हम सुनेंगे आपकी बात, हम सुनेंगे। आप इस पर चर्चा मांग कर लीजिए, खत्म हो जाए। आप अपने विषय तो आए पहले। नहीं, हम कहते हैं, लेकिन आप माननीय अध्यक्ष जी इस पर चर्चा कराने की बात। देखिए, आप कोई विषय बताओगे, उसके बाद सरकार अपना पक्ष रखेगी। आपका विषय आएगा, सरकार पक्ष रखेगी। उसके बाद अगर मैं समझूंगा कि जवाब सही तरीके से नहीं आया तो फिर मैं उसके ऊपर चर्चा कराने के लिए भी सोचूंगा। लेकिन अभी वो समय नहीं है, अभी वो स्थिति वो स्थिति नहीं आई है। आप पहले अपनी बात तो कहो। आप बिना बात कहे हुए चर्चा कराना चाहते हो। आपके लिए हम लोगों ने जो चर्चा की मांग की है और नियम 56 में दिया, हमारी चर्चा स्वीकार कर लीजिए। नहीं, आपने नियम 56 में बोला है, तो नियम 56 जब आएगा तभी तो आप सुनेंगे कि पहले सुन लेंगे? जब नियम 56 आएगा पर हमारे नियम 56 भी दिया गया है। हाँ जी, दिया आपने। तो आप चर्चा मांग लीजिए अभी। नहीं, मेरी बात सुनिए ना, माननीय नेता प्रतिपक्ष, आप अध्यक्ष रहे हो। अभी जिस समय आपने नियम 56 मैंने आपका स्वीकार कर लिया। नहीं, ठीक है। आपका नियम 56 सुनूंगा, सरकार का पक्ष सुनूंगा। तो दोनों का पक्ष सुनने के बाद अगर मुझे लगेगा कि उत्तर सही नहीं आया तो मैं उसके ऊपर चर्चा के बारे में सोचूंगा। लेकिन अभी मैं कैसे कह सकता हूँ? अभी मैं नहीं कह सकता। अभी तो आप अपनी बात रखिए। माननीय संसदीय कार्य मंत्री ने बताया कि कोई भी एक भी मौत उत्तर प्रदेश में कोडीन से नहीं हुई, और आप ये भ्रम फैला रहे हो कि मौतें हुई हैं। वो एक भी मौत कहने की नहीं हुई। जब एक भी मौत नहीं हुई तो सरकार अपना पक्ष रखेगी। अगर सरकार अपना पक्ष के बाद आप उसका प्रमाण दीजिएगा, आप प्रमाण देंगे तो फिर उसके ऊपर विचार करेंगे। नहीं, आपने बात करनी है तो करिए, नहीं तो बुला जाए। मेरे पास बहुत अच्छा तरीका है 12-20 तक का। चलिए, चलो प्लीज चलिए। कमाल भाई चलो प्लीज, चलिए। हो गया, चलिए। हैं
गंभीर विषय चर्चा कराएंगे ना। नहीं, अगर गंभीर विषय है तो आप चर्चा चाहते हैं, आप नियम 56 के अंतर्गत अपनी बात कहिएगा ना जब आएगा तो। वो व्यवस्था ये है कि जिस समय नियम 56 आपका स्वीकार किया है, नियम 56 आएगा तो आपकी बात सुनेंगे। चलिए, नहीं मैं पहले कैसे कह सकता हूं किसी बात की चर्चा को, विषय आया नहीं, ना आपने विषय रखा है, ना सरकार ने जवाब दिया है। दोनों तरफ से जब तक नहीं आया तब तक मैं चर्चा कैसे मान सकता हूं? नहीं, आई एम सॉरी, मैं नहीं मान रहा। आप अपनी बात रखिए, सरकार का पक्ष आएगा उसके बाद विचार करेंगे ना। ऐसे कहां से होता है कि चर्चा करा लें? आप मेरी बात सुनिए, आप इतने विद्वान हैं, एक सेकंड, आप इतने विद्वान हैं, एक सेकंड, आप इतने विद्वान हैं और आप माननीय नेता प्रतिपक्ष जो अध्यक्ष रहे उनसे आपने कौन सी चर्चा के ऊपर नोटिस दिया है? एक सेकंड, आपने कौन सी चर्चा के ऊपर नोटिस दिया है? आपने कोई नोटिस दिया नहीं और पहले में आकर कहते हो चर्चा कराइए। चलिए अपने स्थान के ऊपर चलिए, 56 दिया मैंने, उसको स्वीकार कर लिया। चलिए आप चलो, प्लीज चलो। अगर आप चाहते हो कि सकारात्मक चर्चा हो, आज आपने जो प्रश्न आप देखिए, प्रश्न आप देखिए, प्रश्न चिकित्सा से संबंधित है, सारे महत्वपूर्ण विषय हैं, आयुष से संबंधित है, चिकित्सा से संबंधित है, खाद्य सुरक्षा से संबंधित है, बाल विकास से संबंधित है, सारे महत्वपूर्ण विषय हैं जिसके ऊपर प्रश्न लगे। आप चलो प्लीज, कमाल भाई, माननीय नेता मुख्य से तक चलो, माननीय नेता सदन, सॉरी माननीय नेता प्रतिपक्ष, माननीय नेता, अब चलो हो गया, आपका विषय आ गया, चलिए हो गया। माननीय शिवपाल जी बोले चलो हो गया, संरक्षण आप मत दे उनको, चलिए 5 मिनट और चलने, चलिए हो गया भाई, हो गया 10 मिनट हो गया, आप वो कर दो, चलिए प्लीज, अब मैं इससे ज्यादा टाइम नहीं देता हूँ। मेरे को आगे निर्णय लेने के लिए विवश होऊंगा तो फिर पीछे वापस नहीं आ पाऊंगा। चलिए प्लीज, मैं आपका नियम 56 लूंगा। आप उसके ऊपर आप अपनी बात कहिएगा ना, आपको बात कहने का अवसर है, बैठ जाओ, आप कहिएगा। चलिए प्लीज चलिए। अपन के जब 56 आएगा प्रश्न संख्या 1 श्री समरपाल सिंह। समरपाल जी हैं, पूछिए अनुपूरक। मैं सरकार से पूछा था, क्या उप मुख्यमंत्री बताने की कृपा करेंगे कि प्रदेश में प्राइवेट डॉक्टरों का परामर्श शुल्क तथा विभिन्न चिकित्सा जांचों आदि के रेट का एक समान करने का सरकार की कोई मंशा है कि नहीं? बहुत शर्मनाक उत्तर दिया है मुख्यमंत्री जी ने कि नहीं। गरीबों की सरकार बताती है, ढोल पीटती है, गरीबों की, मजदूरों की सरकार है। 4-4 हजार रुपए तक परामर्श शुल्क है, 500 से लेकर 4,000 तक परामर्श शुल्क है। मानवर कैसे गरीब अपना जीवन यापन करेगा? मुलायम सिंह यादव जी कहते थे कि दवाई और पढ़ाई मुफ्ती होनी चाहिए, और इन्होंने कहा नहीं, मुफ्त नहीं होगी, महंगी होगी, और कहा कि आयुष्मान कार्ड है, आयुष्मान कार्ड लगा दो। मान्यवर के आयुष्मान कार्ड लगता है परामर्श शुल्क में? हमें बता दे, अगर उप मुख्यमंत्री बता दे कहीं लगा हो इनका, तो कहीं परामर्श शुल्क में नहीं लगता आयुष्मान कार्ड। ये जहां भी जाओ, जिस डॉक्टर के पास भी जाओ, वो महंगी दवाई लिखता है। 5,000 का पर्चा है, 4,000 का पर्चा है, तो 5,000 की दवाई लिखता है। कैसा गरीब आदमी अपना यापन करेगा, जीवन यापन करेगा? गरीब कैसे इलाज कराएगा? जितने डॉक्टर हैं प्रदेश में, सरकारी भी, वो भी अपने घरों पर डॉक्टर देखते हैं, और वो अस्पतालों में कहते थे कि मेरे घर पे आइए, फला जना क्लिनिक है, उसका कार्ड दे देते हैं कि जाइए मेरे घर पे आइए, मुझे दिखाइए। अब इनका ये सरकारी धंधा है।